हेलो, कैसे हो आप सब? वी आर बैक विथ अनदर वीडियो एंड टुडे वी गोना टीच यू हाउ टू मेक अ पिज्जा एट योर होम. मेकिंग पिज्जा इज नॉट दैट डिफिकल्ट. आई यूज टू थिंक दैट मेकिंग पिज्जा एट होम वॉज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. आई यूज टू गो आउट एंड बाय पिज्जा, बट एवर सिंस आई गॉट मैरिड, थैंक्स टू माई वाइफ, शी टॉट मी हाउ टू मेक पिज्जा एंड शी इज रिकॉर्डिंग द वीडियो एंड दिस इज हर रेसिपी. ओके, so we'll now quickly begin with our ingredients, what all things we need to make a pizza, and we'll begin with the most important one, that is the pizza base. The one that you see here is something that we recently bought from the market. You can also make pizza base at your home. We'll try and make another video to show it to you, but this is one of the prestigious stores that we have in our city, named Brown Sugar. They also make different type of pizza bases, but this is the thin crust one that I like. Today what we're gonna do is we're trying to make a pizza that is a mix of onion, tomatoes and paneer. We don't have capsicum. I forgot to buy one from the store. That's the reason we're making it from whatever things we have available at home. I also happened to buy a bottle of black olives last time when we went for our grocery shopping, and then at the same time we bought a bottle of sliced jalapeno peppers. Then what we have here is the hot and sweet tomato chili sauce, and then a pure tomato sauce, then the Kissan pizza and pasta sauce, two tomatoes, two onions, homemade paneer. Why we prefer homemade paneer is because it gives you that you know, fresh flavor in it, because if you buy it from the market, that's almost preserved, so you would not get the flavor that you would really want on your pizza. Then a packet of mozzarella cheese. I bought it today. This costed me about $110. This is good for about six pizzas. This is of similar size. So that's it. Let's begin. Now what you see here is this, you know, I've sliced tomatoes and onion. I've sliced it into thin pieces. It all depends how you want to do it. You can, you know, slice them into cubes. You can slice them into small little pieces. However you want to eat it, that's how you slice it. There are our two bases. What we're going to do is I'll take out some pizza and pasta sauce. Ye थोड़ा सा खत्म हो गया है, नहीं थोड़ा सा बचा है, थोड़ा सा बचा है, आई एम सॉरी. दिस इज एज मच एज आई विल टेक आउट.
पिज्जा और पास्ता सॉस इसलिए दोस्तों क्योंकि दिस इज समथिंग दैट विल गिव अस द बेस फ्लेवर ऑफ अ पिज्जा दैट वी गेट एट स्टोर्स और थोड़ा सा यू नो पिज्जा ऐसा लगेगा कि बाजार से खरीदा हुआ है और कुछ नहीं है. ओके इसके बाद हम थोड़ा सा टमेटो केचप डालेंगे इस पे. ओके फॉलोड बाय हॉट एंड स्पाइस हॉट एंड स्वीट टमेटो चिली सॉस. मैं ये इसलिए भी डाल रहा हूँ क्योंकि मेरी बीवी को काफ़ी पसंद है और अगर बीवी को पसंद है तो डालना बनता है. We'll preset our microwave on convection and make it 200. We'll have to preheat the microwave at 200 to start. Meanwhile, I'll prepare my pizza. Thoda sa cheese base pe. थोड़ा सा इस वाले पे भी. बाकी दोस्तों चीज़ आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है. इफ़ यू वांट टू हैव अ चीज़ी पिज़्ज़ा यू वांट टू ऐड मोर यू कैन बट इट आल्सो डिपेंड्स ऑन योर पर्सनल चॉइस. आई लाइक चीज़ अ लॉट सो आई ट्राई एंड पुट एज मच एज पॉसिबल. जिस पैकेट से 6 पिज़्ज़ा बनता है मैं उससे 3 ही बनाता हूँ क्योंकि चीज़ मुझे बहुत पसंद है. तो और इस तरह से चीज़ डालने से आपका जो क्रस्ट है वो काफ़ी चीज़ी हो जाएगा. इन फैक्ट वंस यू पुट इन योर टॉपिंग्स ऑन दिस क्रस्ट इट विल आल्सो बाइंड इन टू दोज टॉपिंग्स एंड इट विल हेल्प यू टू मेक अ पिज़्ज़ा दैट्स थिन क्रस्ट एंड एज वेल एज रियली चीज़ी. ओके विल स्टार्ट बाय पुटिंग ब्लैक ऑलिव्स in our pizza. One thing that you need to make sure, and this is something that I learned after my marriage, kabhi bhi gili chamach nahi dalna isme. Hamesha sukhi chamach dal ke isme se olives nikal lena, kyunki jaise aap gili chamach daloge aapka jo preserved olives hain wo thode se jaldi kharab ho jayenge. Ye mujhe meri biwi ne bataya. Itne bahut hain. Baki again it's your personal choice. If you want to put more you can, but if you want to have olives just as a just for flavor then this much should be enough. वंस आई एम डन पुटिंग माई ऑलिव्स एंड हैलापीनिया आप देख रहे होंगे एक में 4 पीसेस गिरे हैं, एक में 2 गिरे हैं क्योंकि मेरा हैलापीनिया खत्म हो गया है. बट इट्स अप टू यू. इफ यू वांट टू पुट मोर यू कैन पुट मोर हैलापीनियास. बट नहीं भी होगा तो भी चलेगा. अब नहीं है तो कहाँ से लाएं. ओके सो व्हेन आई एम पुटिंग माई टॉपिंग्स ऑन व्हेन आई एम पुटिंग द टॉपिंग्स ऑन द ऑन माई पिज्जा बेस तो वी ऑल्सो नीड टू मेक श्योर कि बहुत ज़्यादा टॉपिंग्स ना डाल दें आप क्योंकि आप थिन क्रस्ट पिज़्ज़ा बनाने की कोशिश कर रहे हैं और फिर अगर बहुत ज़्यादा टॉपिंग्स डाल देंगे तो इट विल यू नो एंड अप बिकमिंग
too much. बेसिकली मैंने किया कुछ नहीं है, मैंने एक पिज्जा बेस पे सॉस लगाया है, उसके ऊपर चीज डाला है, उसके ऊपर हैलापीनियो डाला है, उसके ऊपर ऑलिव्स डाले हैं, फिर उसके ऊपर मैंने प्याज काट के डाल दिए हैं, टमाटर डाल दिए हैं, और अब मैं पनीर डाल रहा हूँ। जैसा भी आप पिज्जा बनाना चाहें, अगर आप चिकन पिज्जा बनाना चाहते हैं तो चिकन के पीसेस जो आपने बॉईल करके रखे हों वो डाल दें, अगर आप चाहें तो आप इसके ऊपर ग्रिल्ड चिकन के पीसेस भी डाल सकते हैं, अगर आप चाहें आप नॉन वेज के अंदर अगर आप यू नो सॉसेज पिज्ज़ा बनाना चाहते हैं तो आप सॉसेज को छोटे छोटे पीसेस में काट के डाल सकते हैं। इट्स बेसिकली आर ओन चॉइस, हाउ एवर यू वॉन्ट मेक द पिज्ज़ा दैट्स वॉट यू कैन डू। इसीलिए पिज्ज़ा इज़ वन ऑफ द ईजिएस्ट यू नो ईजिएस्ट थिंग्स टू मेक। ये सारा हो गया, अब सबको चीज़ से कवर कर दीजिए, आप सबके ऊपर चीज़ डाल दीजिए। चीज़ अगेन आपकी पर्सनल चॉइस है कितना डालना चाहते हैं, मुझे बहुत पसंद है तो मैं काफ़ी सारी डाल देता हूँ, आपको अगर कम पसंद है तो आप सिर्फ उतना डालिए जितना कि आपकी टॉपिंग्स को बाइंड कर सके, बाकी आपकी चॉइस है। Now that we're done with our pizza, I'll just pick my pizza up, put it on the microwave, जो भी आप उसको बोलो, ring है, जो भी है, microwave के साथ ही आता है, you'll just take it up, final adjustments अगर कुछ करने हो तो कर दीजिए। 200 degrees पे pizza को preheat किया हुआ है, I'll take that, I'll open the door, be careful, put it inside, और अब इसे बनने को छोड़ देंगे। विल जस्ट स्टार्ट द माइक्रोवेव, 10 मिनट का टाइमर आप इस पे सेट कर दीजिए और छोड़ दीजिए, 10 मिनट में आपका पिज्जा बन के रेडी हो जाएगा। I'm gonna taste the pizza and I'll give you my honest feedback on the first bite. The pizza is lovely, as good as I thought it will taste.